हेलो दोस्तों, एक बार फिर से डीकेपी रिपेयर में आप सबका स्वागत है। आज आपको बताने वाले हैं दोस्तों जियो 220 का रिंगर प्रो दोस्तों। देखिए दोस्तों, इसमें रिंगर किस तरह बज रहा है दोस्तों। देखिए दोस्तों, फट फट के बज रहा है। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों किस तरह आवाज़ है। यदि आपके पास इस तरह आवाज़ है दोस्तों, फट फट के बज रहा है, स्पीकर बदल के भी देख लिए फिर भी नहीं हो रहा है, तो आपको इसमें जम्पर द्वारा समाधान बताएंगे दोस्तों, बिना आईसी बदले दोस्तों। और पूरा आवाज़ वाला दोस्तों, कम आवाज़ वाला नहीं, फुल आवाज़ वाला। तो वीडियो में बने रहे दोस्तों। और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए, बगल का बेल आइकन दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो जब भी डालो तो आपको नोटिफिकेशन पहले मिले। देखिए दोस्तों, आप स्पीकर तो बहुत बदल दिए होंगे फिर भी नहीं किया होगा, और आप ट्रैक भी चेक किए होंगे तो सब मतलब ओके आया होगा दोस्तों। मतलब रीडिंग स्पीकर पास जो 2 पॉइंट रहता है दोस्तों, वहाँ पर रीडिंग चेक किए होंगे तो वहाँ पर तो रीडिंग मिलता होगा, नहीं फिर भी स्पीकर वर्क नहीं करता है दोस्तों। तो उसका क्या कारण है दोस्तों, तो इस वीडियो में पूरा जानकारी मिलेगा। तो वीडियो पूरा देखिए दोस्तों और फुल वॉच कीजिए दोस्तों। चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं वीडियो को। चलिए दोस्तों, कभी कभी कस्टमर भी आ जाता है, तो देखिए दोस्तों इसमें आपको करना क्या है दोस्तों, जम्पर कहाँ से करना है आपको सब बता देंगे दोस्तों। तो वीडियो फुल वॉच कीजिए। देखिए दोस्तों, ये होता है जो आईसी रहता है दोस्तों, ये ऑडियो आईसी है दोस्तों। तो इसमें मतलब प्रॉब्लम आ जाता है दोस्तों, वाटर डैमेज या किसी कारण से मतलब जो वोल्टेज बनता है दोस्तों। चलिए आपको हम दिखा देते हैं दोस्तों कि दिक्कत कौन पॉइंट में आता है, जो इस तरह आवाज़ मतलब क्लियर नहीं देता है, मतलब रुक रुक के या कम आवाज़ देता है दोस्तों। तो आपको डीसी सप्लाई में सेट को ऑन कर लेना है दोस्तों। देखिए इस तरह, और आपको 20 वोल्ट में सेट कर लेना है मीटर को दोस्तों। और उसके बाद आपको, चलिए हम थोड़ा जूम करके आपको दिखाते हैं दोस्तों। देखिए एक को ग्राउंड में रखना है, और उसके बाद आपको यहाँ पर वोल्टेज चेक करना है दोस्तों। देखिए यहाँ पर कुछ नहीं आ रहा है दोस्तों, इधर तो ग्राउंड है, यहाँ पर आना चाहिए 3.5 वोल्ट दोस्तों। देखिए यहाँ बैटरी के पास आपको जैसे आता है यहाँ पर दोस्तों, उसी तरह यहाँ पर आना चाहिए दोस्तों इस कैपेसिटर के पास, लेकिन नहीं आ रहा है दोस्तों। देखिए इधर तो ग्राउंड है दोस्तों, इधर तो नहीं आएगा। और एक पॉइंट यहाँ पर है दोस्तों, इस कैपेसिटर छोटी जैसा है, यहाँ पर भी 3.5 वोल्ट आना चाहिए दोस्तों, लेकिन दोनों पर मिसिंग है दोस्तों। इस कारण से स्पीकर नहीं बज रहा है दोस्तों। तो उसको हम जम्पर द्वारा कैसे समाधान करेंगे दोस्तों, चलिए आपको बताते हैं जम्पर कहाँ करना है। अब वीडियो फुल देखिए दोस्तों, अधूरा ज्ञान अच्छी नहीं होता है दोस्तों, तो पूरा समझ लीजिए जम्पर कहाँ आना है। आपको फिर से बीप मोड में सेट करना है दोस्तों मीटर को, और उसके बाद आपको फिर से रीडिंग लेना है। देखिए दोस्तों, इधर ग्राउंड है दोस्तों, और इधर आपका प्लस पॉइंट हुआ दोस्तों। देखिए जैसे यहाँ पर प्लस पॉइंट है दोस्तों, आपको यहाँ से दिखाते हैं हम। देखिए यहाँ पर भी आ रहा है दोस्तों, देखिए आ रहा है। तो आपको क्या करना, क्या दोस्तों, यहाँ यार यहाँ एक ही है दोस्तों, तो आपको यहाँ से यहाँ जम्पर करना है दोस्तों। ये चाहे यहाँ से यहाँ कर दीजिए। चलिए आपको हम दिखाते हैं सामने से दोस्तों। चलिए पहले हम इसको कट कर लेते हैं दोस्तों, क्योंकि आप नहीं भी कट कीजिएगा दोस्तों तो चलेगा, लेकिन हम कट क्यों कर रहे हैं दोस्तों, कभी कभी होता है कि बड़ी जो कैपेसिटर रहता है दोस्तों, वहाँ पर जम्पर करने से भी कभी कभी आवाज़ नहीं आता है, तो आपको फिर छोटी वाला में भी करना पड़ेगा। तो इसलिए मैं पहले ही कट कर देता दोस्तों, हो सके वहाँ से ना आए तो हम इसको यहाँ से भी जम्पर करेंगे दोस्तों। इसलिए इसको हम कट कर लेते हैं, आप भी अच्छी तरह कट कर लीजिएगा। यदि वहाँ से नहीं आ रहा है तो दोस्तों, और यदि पहले वहाँ ट्राई कीजिएगा। देखिए दोस्तों, यहाँ पर है एक छोटी सी कैपेसिटर, यहाँ पर से आपको जम्पर लेना है और यहाँ पर देना है, क्योंकि यहाँ पर 3.5 वोल्ट बैटरी का आता है दोस्तों, या तो यहाँ से जम्पर करना है आपको। तो चलिए हम जम्पर आपको दिखाते हैं दोस्तों। चलिए दोस्तों, एक बार हम रीडिंग आपको चेक करा देते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ से इधर ग्राउंड है दोस्तों इस साइड का, और इधर का आपका प्लस पॉइंट है दोस्तों। यहाँ पर भी प्लस पॉइंट है दोस्तों, और यहाँ पर भी प्लस पॉइंट है। तो आपको एक जम्पर वायर लेना है दोस्तों। देखिए इस तरह दोस्तों जम्पर वायर लेना है, कोई भी तार ले सकते हैं दोस्तों। अब स्पीकर का भी जो तार रहता है उसका भी ले सकते हैं। चलिए हम जूम कर लेते हैं दोस्तों, ताकि आपको अच्छी तरह दिखाई दे कि कहाँ कहाँ मैं जोड़ रहा हूँ दोस्तों। आप स्क्रीनशॉट भी बाद में रख सकते हैं, आपको पूरा दिखाएंगे दोस्तों। पहले मैं जोड़ लेता हूँ। देखिए दोस्तों, ये जो कैपेसिटर यहाँ दो गो, उसका इस साइड में जोड़ना है आपको यहाँ पर, क्योंकि दोनों प्लस पॉइंट ही है दोस्तों बैटरी का। 3.5 वोल्ट यहाँ आता है, और उसके बाद आपको एक को जोड़ना है दोस्तों। देखिए यहाँ बड़ी एगो कैपेसिटर है दोस्तों, उसका इस साइड में जोड़ना है। देखिए यहाँ पर,
बस एक छोटी सी काम करना है दोस्तों, आपका रिंगर ओरिजिनल जैसा काम मतलब आवाज़ आ जाएगा दोस्तों। देखिए दोस्तों, आप स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं दोस्तों। चलिए अब हम बता देते हैं दोस्तों अच्छी तरह आपको। देखिए आपको इस तरह जोड़ना है दोस्तों, यहाँ पर से और यहाँ पर जोड़ना है दोस्तों। अब हुआ तो स्क्रीनशॉट भी रख सकते हैं। इसको जोड़ने के बाद आपका 110% आवाज़ आ जाएगा दोस्तों। इसके बाद भी नहीं आता है तो आपको वो छोटी वाला में जोड़ना है दोस्तों, यहाँ पर जोड़ना है। लेकिन यहाँ से ही आ जाता है दोस्तों। मैंने इस तरह बहुत सेट बनाए हैं तो आपको बता रहे हैं दोस्तों, क्योंकि मैं कभी फेक वीडियो नहीं बनाते दोस्तों। और वीडियो आपको लोग को पसंद आ रहा है दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, ताकि अच्छी नॉलेज सबके पास पहुँचना चाहिए दोस्तों। चलिए दोस्तों अभी हम चालू करते हैं और आप लोग पूरा सपोर्ट कीजिए दोस्तों। अभी तक बहुत अच्छे सपोर्ट किए हैं और आगे भी करते रहिए दोस्तों। इस चैनल में बहुत कुछ आने वाला है दोस्तों, आप लोग के लिए अच्छी अच्छी कंटेंट डालूंगा दोस्तों। तो आप लोग सपोर्ट कीजिएगा दोस्तों। आप वीडियो को लाइक क्या कीजिए दोस्तों, क्योंकि आप लोग का एक लाइक वीडियो बनाने का मोटिवेशन मिलता है दोस्तों। क्योंकि मैं इस तरह ट्रिक आपको देता हूँ दोस्तों, तो आप लोग को लाइक बनता है दोस्तों, एक लाइक। देखिए दोस्तों, खुलने में देखिए दोस्तों, खुलने में भी थोड़ा टाइम लगता है। देखिए दोस्तों पूरा आवाज़ आ गया दोस्तों। तो वीडियो पसंद है लाइक कीजिए दोस्तों। और अभी हम आपको चेक भी करा देंगे दोस्तों, और थोड़ा खुलने दीजिए दोस्तों। देखिए दोस्तों खुल गया। अभी हम इसका लॉक खोल के उसके बाद आपको दिखाते हैं दोस्तों आवाज़। चलिए दोस्तों आपको रिंगटोन सुनाते हैं। देखिए दोस्तों, देखिए दोस्तों ऐसा मस्त बज रहा है दोस्तों, जैसे ओरिजिनल रहता है दोस्तों उस तरह एकदम पूरा ओरिजिनल बज रहा है दोस्तों। तो आप बस छोटी सी ट्रिक है दोस्तों, ना आपको आईसी बदलना होगा ना कुछ करना होगा। लेकिन बहुत भाई नहीं जानता है तो आईसी तैसी बदलने लगता है पहले दोस्तों। तो इस तरह ट्रिक को आजमाया कहीं मतलब कीजिए, उसके बाद आप नहीं होगा तब जाके आईसी बदलिए। या तो इसका और ट्रिक बताएं दोस्तों, हुआ तो आपको डिस्क्रिप्शन लिंक दे दूँगा, वो वीडियो देख लीजिए। इस तरह जम्फर से यदि नहीं होता है तो उस वीडियो में फुल जानकारी दी है दोस्तों, तो वो वीडियो भी देख सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं कोई अगली वीडियो दोस्तों। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इसी तरह वीडियो पाने के लिए। धन्यवाद दोस्तों।